देवरा हर बार लगातार, लेकिन देवरा ही क्यों? क्या देवरा ही है बिहार की सबसे बड़ी समस्या? आइए पूछते हैं, क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए सर, अभी हम कुछ नहीं बता सकते हैं आपको, हम डिस्कशन में अभी हैं। और आप? हेलो, माइक में बोलिए। अगला दिन बोलेगा तब ना हम बोलेंगे। योर क्वेश्चन। साफ सुथरा बात बताओ कि तू पति के साथ रहबू कि देवर के साथ रहबू? हम देवर साथ से रहे। लेकिन क्या है? तो देखा आपने, जुड़े रहिए देवरा न्यूज के साथ। देवरा न्यूज साइनिंग आउट।